सो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब लोगों का स्वागत है मेरी एक न्यू वीडियो में। गाइस आज हम आए हैं गांव की वादियों में। गाइस ये देखिए, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। ये हमारे गायों का गौशाला। तो ये यहाँ पे खेत है हमारे पड़ोसियों का, हमारे घर के बगल में रहते हैं। और ये नीचे को मेरे दोस्त का खेत है, वो भी व्लॉगिंग करता है। मैं उसके चैनल का नाम आपको लास्ट में बता दूँगा। और गाइस जहाँ से फर्टिल सॉइल है, वहाँ से गाइस हमारा खेत स्टार्ट होता है, यहाँ से। और इसमें गाइस ये एप्पल का और आगे वो चुल्लू का है, और ये बान का। इसे बकरियाँ खाती हैं, इसे बकरियाँ खाती है। इसमें छोटे छोटे फल टाइप के भी उगते हैं गाइस। उसे ना बकरियाँ खा लेती है, पर अगर उसको इंसान खाएगा तो मर जाएगी, ठीक है ना। और गाइस यहाँ पे गायों ने ये तोड़ फोड़ कर रही है गाइस। और यहाँ पे ये लकड़ियाँ रखी है, ये सारी लकड़ियाँ हमारी है यहाँ पे रखी हुई। और गाइस ये हमारे गांव में ऐसे लगाते हैं घास को सुखाने के लिए, ताकि ये सर्दियों में गायों के लिए बच सके, क्योंकि सर्दियों में घास नहीं मिलता ज़्यादातर। और ये गाँव की सबसे खतरनाक चीज़ काला। गाइस अगर आप कहीं एक बार चुप गया ना, तो 2 दिन तक इसका दर्द आपको रहेगा। आगे चलते हैं। ये मेरे किसी दोस्त का आरएस का गौशाला है। यहाँ पे गायें हैं गाइस, देख सकते हैं आप। यहाँ पे गाय का बच्चा भी है, आप देख सकते हैं गाइस। मैं आपको पास जाके दिखा रहा हूँ। गाइस मैं आपको दिखा रहा हूँ, मैं थोड़ा नीचे चले गया था। गाइस देखिए यहाँ पे भी गायें हैं, दिखाते हैं गाइस हम आपको। ये गाइस यहाँ पे काऊ डंक है, आप देख सकते हैं। मतलब गायों आजकल यहाँ बहुत गंदा कर देती है। जैसे आजकल आपको पता ही होगा कि सर्दियाँ चल रही है, तो सर्दियों में गायें ना बहुत ज़्यादा घास खाती है। और गाइस यहाँ देखिए छोटा सा बछड़ा लालू, गाइस इसका नाम है लालू। ये आरएस के सारी गायें हैं, देखिए गाइस कितनी प्यारी है। चलो हम आपको आगे टूर कराते हैं गाइस। ये है हमारे, मतलब अभी आपको दिखने लगा, मैं आपको आगे जाके दिखाता हूँ गाइस। ये है यहाँ पे मेरी बहन रहती है यहाँ पे, इस घर पे। ये हमारे पड़ोस में रहता है, मतलब हमारे पड़ोस का घर है। मैं अपना घर भी दिखाऊंगा आपको, पहले ये दिखा देता हूँ। और ये ऊपर पहले हमारा घर वो था ऊपर गाइस, दिखाता हूँ आपको मैं। वो ऊपर वाला घर हमारा था, जिसमें लोग भी बैठे हुए हैं। आगे चलते हैं गाइस। ये नीचे देखिए कितना अच्छा चीज़ है। और ये इसे खट्टे बोलते हैं गाइस, खाते हैं। ये थोड़े थोड़े नींबू जैसे है, अब ये पके नहीं है गाइस। जब ये पक जाते हैं, फिर जैसे आप देख सकते हो वो येलो वाला देख रहे हो आप, कितना बड़ा हो रखा है गाइस। अभी वो ढंग से नहीं पका, जब वो ढंग से पकेगा तो फिर और बड़ा होता है। ये टेस्टी होता है खाने के लिए। और ये गाइस यहाँ पे लोग बैठे हुए हैं, हम ऐसे चुपचाप चलते हैं आगे। गाइस ये यहाँ पे आरएस की पापा की कार, देख सकते आप, ये क्रेटा है। और अब मैं आपको अपना घर दिखाऊंगा गाइस। ये मेरा घर गाइस, ये मेरे यहाँ पे गाइस मैं आपको अपने घर का टूर भी कराऊंगा अगली वीडियो में। ये मेरा घर है गाइस, ये देखिए मेरे दादू ऊपर ही हैं बैठे हुए, आपको दिखने लगे यहाँ से गाइस। ये रुद्रांश का ये भी गौशाला है। ये रुद्रांश के 2 गौशाला है, यहाँ पे अभी कोई नहीं है। और ये गाइस हमारे गांव के सियाने उनका घर है, जो सियाना बोलते हैं उन्हें। और गाइस ये है आरएस का घर, वहाँ पे आप देख सकते होंगे, जो मेरे घर उनके घर के बीच में है। आगे चलते हैं गाइस। ये हमारे गांव की गाड़ी है, जिसको हम कैंपर बोलते हैं। और गाइस ये मेरे चाचू का घर है, जो चाचू उनका घर है ये गाइस। और वो इससे परे जो नाटू का घर है। हम आपको और टूर कराते हैं गाइस। जैसे ये रोड है गाइस, यहाँ पे मतलब पूरा ये गाइस। मैं आपको मिलता हूँ थोड़ी देर बाद, जब हम थोड़ा आगे पहुँचते हैं। अब तो हम लोग गाइस आगे आ चुके हैं गाइस। आप ये देखिए हमारे घर में ये अभी लगाया कुछ दिनों पहले, देखिए ग्राम पंचायत मेघाटू,
आप अब गाइस अब चलते हैं आगे। स्टॉप के गाइस हम आगे आ गए थोड़ा। देखिए पहले हम वहाँ थे, अब हम यहाँ आ गए। गाइस यहाँ से देखिए आप कितना ब्यूटीफुल दिख रहा है गाइस पहाड़। अब मैं आपको हिमालय पर्वत यहाँ से अच्छे से दिखाता हूँ। क्या ब्यूटीफुल नज़ारा है गाइस, क्या नज़ारा है गाइस। ऐसा अगर आपके गांव से आता होगा तो आप मेरे को ज़रूर कमेंट कीजिएगा। हम थोड़ा आगे चलते हैं। और गाइस मैं अपने दोस्त के चैनल का नाम बता देता हूँ, RS7 ब्लॉगर गाइस। तो गाइस जैसा कि मैंने बताया, इस वीडियो पे आप 1 मिलियन लाइक कर देना और सब्सक्राइब होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों को। और गाइस अगली वीडियो में हम ज़रूर अपने घर का टूर कराएंगे आपको। सो बाय बाय।